हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो यार आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और बहुत दिनों के बाद ब्लॉग आ रहा है और अपन ने बुला लिया, देखो डुग्गू धागड़ को आ चुका है भाई। और अभी अपन जा रहे हैं एक जगह पे, वो जगह आपके लिए सरप्राइज़ है, तो बता नहीं सकते यार। बहुत मतलब इस वजह से ही बहुत दिन लग गए थे हमको वीडियो बनाने में। तो अभी अपन चल रहे हैं, देखो उस लोकेशन पे पहुंचते हैं और आपको बताते हैं कि क्या सरप्राइज़ है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो भाई देख लो, अपन पहुंच चुके हैं अपनी लोकेशन पे और सरप्राइज़ को रिवील कर दे। क्या बोल भाई? हाँ कर दे रिवील। इन भैया से पूछते हैं, भैया सरप्राइज़ रिवील कर देंगे आप, बताओ। हाँ। तो क्या सरप्राइज़ है ये बता दो। चलो, बाइक है, एक बाइक है गाइस, R15 V3, इसको हमने मॉडिफाई करा है। ये देखो, ये ओरिजिनल है, इसकी ओरिजिनल है। देखो S1000 RR। अब कुछ लोग कमेंट करोगे भाई कि ये तो मॉडिफाइड है या फिर ऐसे है। नहीं, ये ओरिजिनल बाइक है ये, और कोटा की फर्स्ट S1000 RR है। अलबैदी गुड़गांव के छोरे सारे अलबैदी शेर आगे दुनिया बिल्ली बन बैठी हाँ छोरिया अपने बाप की ना सुनैर कवह मन है डैडी। नोटा की गड्डी ते बना मैं पहाड़, कौन करेगा रिस, छोरे दे मैं सिस्टम फाड़ 426 राम ने बनाए हम फुर्सत में, पर 1.5 लाख की फुर्सत है संसार ने रखा गोज में कर का बजट में दुनिया की हर चीज। छोरे बिगड़ल सीधे मारे ना बोलेंगे गो टू हेल टी-शर्ट बर्री गोजी गुड़ गम कहे ओ जी करके बोले बातचीत कड़ी मैंने देख छोरियां की हार्ट बीट है शमशान से करका है जबर की छोरे अलबैदी गुड़गांव के छोरे सारे अलबैदी शेर आगे दुनिया बिल्ली बन बैठी हाँ छोरिया अपने बाप की ना सुनैर कवह मन है डैडी। इसमें एग्राफोबिक का एग्जॉस्ट लगा हुआ है, देख लो। और कार्बन के इसके जो ग्रिल्स है और भी इसमें है विंडशील्ड वगैरह। और ये भाई का चैनल है, ये भाई का चैनल है, इसको भी सब्सक्राइब कर देना। और ये भाई है जिसने ली है। तो भाई कितने की पड़ गई होगी आपको ये? 24 लाख की। 24 लाख की पड़ गई भाई। भाई के पास पैसा बहुत है, इसका टायर भी कितना मोटा है भाई। ये हमारे देख लो पैर से भी मोटा टायर है। अब मीटर भाई चालू करके दिखा रहे हैं, देखो। मीटर भाई 1 नंबर है इसका। और भाई को फुल सपोर्ट करना भाई, देख लो डिजिटल मीटर है। ये देखो एग्जॉस्ट का साउंड सुना देते हैं आप लोगों को। खतरनाक भाई, खतरनाक। डर गया भाई मैं तो एक टाइप का। फुल सिस्टम है भाई, मैं तो डर गया एकदम से, मेरे को क्या हुआ भाई। आवाज दब जाती है। हाँ तो बहुत लाउड है तो हाँ, कल मैंने इसको 209 पे पहुंचाई थी। एक गए थे अरे एक हमारे ZX टनर वाले भाई भी है शायद। हाँ, क्यों उनकी ZX टनर कम लाउड है यार, पर इससे इसकी आवाज ज्यादा है। S1000 आ रहा है ना भाई ये भाई बहुत बढ़िया बात है। कोटा के बंदे धीरे धीरे ग्रो कर रहे हैं और ऐसे ही कोटा का नाम जो है भाई आगे लेके जाएंगे। अभी भाई का चैनल है, फुल सपोर्ट है भाई को। ये देखो आगे से दिखा नहीं होगा, प्रॉपर दिखा देता हूँ, देख लो। और सब्सक्राइब करना भाई के चैनल को जितना हो सके, और शेयर करना अपने दोस्तों में। बाकी है भाई राइड वगैरह के लिए जाते रहते हैं। बड़ी बहुत ज्यादा है, साइज बहुत ज्यादा बड़ा है। आगे तो बहुत छोटी लगती है। देख लो यही सरप्राइज था आपके लिए और ली है भाई ने, बहुत बढ़िया बात है। और ऐसे ही कोटा के बच्चे ग्रो करें और
मतलब और भी भाई देख लो 12th में आपने ना बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोटा में फर्स्ट है ना, तो इसके हिसाब से आपके सब्सक्राइबर बहुत जल्दी बढ़ेंगे। वो सोम शर्मा है ना, उसके वो भी दोस्त है, अभी वो बुला ही रहा था 3 बजे घूमने। शूट पर। अच्छा, वो कृष्णा भी तो कोई तू वो मत करना, मैंने तो भाई देख लो देख लिया ना। आ गए हम भाई से मिलकर और बहुत अच्छा लगा भाई से। भाई का नेचर भी बहुत अच्छा था और भाई बहुत अच्छा है। भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो भाई, और अपना चैनल तो जा ही रहा है डाउन, उनका मत जाने देना। और इसको बहुत तरक्की दे। हाँ आशीष को भी इसको और भी, वो रुद्र को भी। रुद्र भाई को भी। और तो चलो अभी तो अपन चल रहे हैं घर पे, और चाय पिए क्या? चाय नहीं, अपन कुछ खाएंगे फिर चलते हैं चलो घर कुछ पे। खाते हैं। ठीक है। बाकी गाड़ी कैसी लगी ना कमेंट में जरूर बताना। हाँ, भाई ने और बहुत मेहनत से गाड़ी ली है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं यार अभी अगली वीडियो में। आज के लिए तो कोई कंटेंट नहीं अपने पास होगा, इतना बड़ा कंटेंट था कि कंटेंट था, पर वो कोई दिन वो भाई जब मिलेगा अपन से तब अच्छे से होगा, हाँ। तब और अच्छे से, जब- क्योंकि अपना एक दोस्त बन चुका है, उस नंबर को भी एक्सचेंज कर लिया हमने अब उससे, तो वो कॉल भी कर देगा जब हमारी तरफ आएगा। अरे पर एक ये भी था ना कि क्या कहते हैं भाई, वहाँ पे वो गाड़ी का साउंड सुन के एक बार तो भाई मैं डर गया, क्या हो गया, चौक गया मैं वो एकदम से। भाई साउंड था क्या? मैं तो झट, ये क्या था भाई, ऐसा साउंड? नहीं मेरे को अंदर से एकदम से भूत छोरे बंदे मरवाए जाओ, ऊपर पंचाए जाओ, शहर यो गुड़ गाओ।